नमस्ते। भस्त्रिका प्राणायाम प्राणायामों की श्रेणी में सबसे पहला प्राणायाम है और इसमें फेफड़ों में पूरे ताकत के साथ सांस अंदर भरा जाता है और पूरी ताकत के साथ सांस बाहर निकाला जाता है। सबसे पहले इसकी सावधानी की मैं बात करूंगा, क्योंकि जिनको नहीं करना चाहिए वो पेशेंट हैं जो बहुत ज़्यादा, जिनको दिल का दौरा पड़ता है और जिनका बीपी हाई रहता है, मतलब हृदय के रोगी और बीपी जिनका हाई रहता है, उनको ये प्राणायाम नहीं करना चाहिए। बाकी जो अस्थमा के रोगी हैं उनको धीरे धीरे मध्यम गति में, और जो जवान हैं, निरोग रहना चाहते हैं, जिनको एलर्जिक प्रॉब्लम है, इम्यूनिटी जिनकी कमज़ोर है, उनको यदि इम्यूनिटी बढ़ानी हो तो इस प्राणायाम को आप प्रॉपर तरीके से करें। ये भस्त्रिका प्राणायाम जो कि एडवांस है, ये भस्त्रिका प्राणायाम है, वो आपको बताता हूँ। इसमें दोनों हाथों को सामने फैलाएं और इस तरह से मुट्ठी बांधें कि अंगूठा आपका अंदर रहे। अब आपके हाथ सामने फैले हुए हैं। जब आप हाथों को ऐसे खींचेंगे तो आपको सांस छोड़ना है, पूरा सांस छोड़ना है, और हाथों को सामने फैलाएंगे तो आपको सांस अंदर भरना है। ये भस्त्रिका प्राणायाम का एडवांस वर्जन। आप इसमें जो सामान्य गति है उसमें 1 मिनट में आप 50 से 60 बार करें। यदि आप और फास्ट करना चाहते हैं, जवानी का जोश यदि और ज़्यादा जागृत करना चाहते हैं, तो फिर इसको 1 मिनट में 100 बार तक कर सकते हैं। इस तरह से। यदि आप अस्थमैटिक रोगी हैं, आपकी उम्र थोड़ी ज़्यादा है, आप कमज़ोर हैं, और यदि आप ज़्यादा तीव्र गति से नहीं कर सकते तो आप इसको 1 मिनट में 30 बार तक करें। केवल ध्यान इतना रखना है कि सांस पूरा भरना है और सांस पूरा छोड़ना है। आपके फेफड़े मजबूत हो जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे कि उसमें कभी आपको कोई जुकाम, खांसी, इस तरह की समस्या जीवन में कभी नहीं होगी। आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ेगी और मात्र 2 मिनट के अभ्यास से आप पसीने में लथपथ हो जाएंगे। आपकी पूरी, जैसे आपने 5 किलोमीटर रनिंग की है, इतनी आपकी शरीर में गर्मी पैदा हो जाती है इस प्राणायाम से। तो आप ये प्राणायाम नित्य किया करें और योग का पूरा लाभ लेते रहें। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।